अस्सलाम वालेकुम गाइस, वेलकम बैक टू माय न्यू व्लॉग। गाइस कैसे हैं आप लोग? आई होप कि आप सब ठीक ठाक होंगे, खैर खैरियत से होंगे। गाइस अभी मैं आया हूँ ऑफिस से, सीधा घर आया हूँ। तो अपने बर्ड्स को मैंने ना दाना सुना डालना है। मैं इनके लिए ना एक चीज़ लेके आया हूँ, ये देखें, ये कनाली लेके आए हूँ। अब इसमें मैं दाना डाला करूँगा क्योंकि बर्तन ना ये ख़राब कर देते हैं। एक ये दो लेके आए, एक ये पिजन के लिए लेके आए हूँ ताकि पिजन भी अपना दाना ज़ाया ना करें, और दूसरा एक इनके लिए लेके आए हूँ। अभी अभी इनको दाना डालते हैं तो आपको दिखाते हैं कि ये कैसे इसमें खाते हैं। इसमें दाना होगा, उसमें पानी नहीं, इसमें दाने डाल। आप नहीं इधर रखो, ऐसे नहीं, अभी नहीं बेटा, मैं कह रहा हूँ आपको अभी नहीं। उसके अंदर रख दे, उसके अंदर रख दे, दाना डालता हूँ मैं, उसके अंदर रखना। चल उसके रख अंदर, फिर मैं करवाता हूँ तुम्हें। अयान पंगे ना ले यार, क्या कर रहे हैं अयान भाई? मुर्गियाँ डर जाएंगी, मुर्गियों को पानी डाल। वो देख, आपने पानी नहीं डाला हुआ उसको, वो लोमन ब्राउन को पानी डाल, जल्दी कर मेरा बेटा। इसको मैं इधर रखता हूँ, ठीक है, और इनका मैं दाना बना के ना इनको खिलाता हूँ ताकि ये अपना दाना पानी खाएँ आज और हैप्पी रहें। देखते हैं गाइस ये कैसे खाते हैं। इसमें ये देखें, ज़रा सा भी लिहाज नहीं कर रहे एक दूसरे का, बिल्कुल भी नहीं कर रहे। लगे छोटे छोटे थे जब ये एक साथ ही रहते थे, पता नहीं। अब मैं ये कनाली लेके आया, इसमें मैंने दाना डाला है बना के, मैंने कहा चले खा लेंगे, लेकिन नहीं, वो तो लड़ रहे हैं अपना। कल भी इनको मैंने बैटनोवेट लगाई है, पता नहीं अब इनको क्या हो गया क्या नहीं हो गया। इधर बुलाओ उसको भी, यान भाई इसको भी पकड़ना यार ज़रा, इसको भी उसको भी इधर लेके, ताकि ये अपना खाना खा लें, पेट भर लें। ये देखें गाइस, ये लड़ी जा रहे हैं यार, मुझे ना समझ नहीं आ रही कि मैं क्या करूँ। लड़ी जा रहे हैं आपस में। अब ऐसा करते हैं कि इनके लिए ना लहदा ये मेरे पास पड़े हुए हैं, इनको ना लहदा डालते हैं इनको, ताकि क्योंकि बड़े हो गए हैं, लहदा ना इनके सेट बना के ना लगाते हैं इनको, ताकि ये अपना लहदा रहें, ना लड़ें ना झगड़ें आपस में, ठीक है। ये देखें दूसरा गाय, ये देखें मैंने ना कुनाली एक ये भी लेके आया हूँ, इनको भी दाना डाल दिया। अब इनका दाना ना ख़राब नहीं होगा। ये देखें नीचे कितना दाना पड़ा हुआ है, ज़ाया करते हैं, चंद चीज़ें खा लेते हैं, बाकी वैसे का वैसे पड़ा रहता है। अब इसमें डालेंगे ना तो ईज़िली ये अपना खाएँगे, ना नीचे गिरेगी ना ख़राब होगा इनका दाना, ठीक है। वो अभी तक थोड़े से बड़े हो रहे हैं तो मैं इनको ना वैसे ही छोड़ दूँगा, कोई लेने तो आ नहीं रहा, ठीक है, इनको वैसे ही दे देंगे। और मैक पाए माशाल्लाह अब इनके साथ जुड़ गया, अब ये खाना शुरू हो जाएंगे। यार वो तीनों जो उड़ने वाले हैं वो हमने क्या करने हैं, वो जो उड़ने वाले हैं, वो जो दो बच्चे उधर पड़े हुए हैं, वो दे देंगे हमने, हाँ वो दे देंगे हम। ये देखिए ये भी लड़ते हैं आपस में, किसको दे दें? ये खाना अब खा रहे हैं इजीली हो गई। ये जर्मन शराजी इंशाल्लाह बच्चा इनका भी बड़ा हो गया। वो तो दो बच्चे बैठे हैं। हाँ वो दे देने। हाँ जी, ये देखें जी, इस गुंडे को तो मैंने इधर बंद कर दिया है, ठीक है, और बाकी वो दोनों सारे उधर माशाल्लाह सारे से खा रहे हैं। इधर इसको मैंने लहदा ही डाल दिया, ठीक है। ये देखें इसकी चाल देखें मेरा, और इसकी अंदाज देखें, ये बहुत गुंडा है। इसको मैंने लहदा बंद कर दिया, ये देखें, ठीक है। अब ये इधर ही रहेगा, रात को इसको इधर कर देंगे। और ये देखें इनमें से अब कोई भी नहीं लड़ रहा, ये देखें जी माशाल्लाह, इनमें से कोई भी नहीं लड़ रहा। अब सारे माशाल्लाह आपस में ना मिलजुल के खा रहे हैं। सिर्फ वही था वो इनके साथ लड़ाई करता था, उसको मैंने लहदा बंद कर दिया। ये देखें जी माशाल्लाह। बस आप भाइयों से रिक्वेस्ट है कि यार आप भाई सब मिल के मुझे ना सब्सक्राइब करें और मेरे चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, ठीक है। बेल आइकन बटन को लाजम दबाएं आप, ठीक है, ताकि आपको हर आने वाला ब्लॉग आपको बआसानी से उसको नोटिफिकेशन मिल सके, ठीक है। और ज़्यादा से ज़्यादा प्लीज़ सब्सक्राइब करें यार, आप भाइयों का तामन की ज़रूरत है मुझे। आप भाई जितना तामन करेंगे ना उतनी ही दिल से दुआएं आपकी निकलेंगी, आप मेरे दिल से आपके लिए दुआएं निकलेंगी इंशाल्लाह ताला। अच्छा तो गाइस ये देखें जी माशाल्लाह राह जा रहे हैं जी, ठीक है। ये देखें जी दोनों डालनी है, ठीक है, ये मदी है और ये नर है, ठीक है। इन दोनों को डाल लिया, अब इनको बॉक्स में डालने लगे, ठीक है। इनको लेके चलते हैं और फिर नई चीज़ लेके आते हैं इंशाल्लाह ताला, वो भी आपको दिखाते हैं। बंद करें दानिश भाई, गुड बाय राह, ठीक है। आज ये राह आउट होने लगा है जी, और नई चीज़ इन होने लगी है पेट हाउस में, दिखाते हैं जी आपको। पकड़ ली नहीं गाइस, हम लोग आ गए हैं यहाँ पे सिल्की लेने के लिए। चेक करें, ये नासिर साहब अंदर गए होंगे, हमको पकड़, ओ लो, वो बाहर भज गई, बाहर चलेगी है।
ये देखो यार कितनी तेज है ये मुर्गा है। चलो शुक्र है पकड़ा गया। हाँ भाई ये देख भाई पकड़ लिए। अंडा पड़ा हुआ है, एक पकड़। अंदर अंडा पड़ा है। ये देखें ये सारी शोर कर रही है, डर के ना सारे डर गए। वो एक अंदर है। पकड़ी गई, शुक्र है शुक्र है। ये देख भाई पकड़ ली है। हाँ और ये देख शोर इनका कितना है। चलो ले जी गाइस, हमने ना वाइट सिल्की फरोख भाई से ले ली है। ये फरोख भाई का फार्म है, ठीक है। ये देखिए माशाल्लाह कैसे कैसे रखे हुए हैं फरोख भाई ने। ओपन ही छोड़े हुए हैं सारे, ठीक है, मिक्स ही रखे हुए हैं। यहाँ से हमने कहा अभी इनके पास ये मनारका का एक पड़ा हुआ है पेड़, कह रहे हैं ये भी ले लें। ये देखिए मैं आपको खोल के दिखाता हूँ, ये देखिए मनारका का। लेकिन हमने ये नहीं लेना अभी क्योंकि हमारे पास जगह नहीं है। हम ना वही सिल्की का लेंगे, सिल्की का कंडा पड़ा हुआ है, ठीक है। मैं आपको दिखाता हूँ हमारे पास वो जो पड़ा हुआ है ना, उसमें ये सिल्की का अंडा, ये भी हम ले जाते हैं। इसको हम रख लेंगे अपने उसमें, जो हमारे पास मशीन है ना उसमें रख लेंगे। ये मनारका के ये भी अंडे पड़े हुए हैं, एक मनारका का ये भी पेड़ पड़ा हुआ है, ठीक है। ये देखें, फिलहाल यही जाके लगाते हैं अपने अपने पेट हाउस में जाके यही लगाते हैं इजीली। फिर हम बाद में ना इंशाल्लाह ताला ये भी ले जाएंगे। ये देखें मैं ना आपको दिखाता हूँ वाइट और येलो रिंग नेक, ये जो फरोख भाई के पास पड़े हैं हमें ना, ये देखें माशाल्लाह। इसका पेड़ भी हम इंशाल्लाह ताला फरोख भाई से लेंगे, ये वाइट वाले का। ये देखें बहुत प्यारी चीज़ है, बहुत प्यारी चीज़ है। ये तो काटे हैं ना, ये तो हमारे पास थे ना, ठीक है। और ये देखें हमने ये जो रहा हमारे पास था ना, ये वाला हमने ला के दे दिए। ये देखें मिट्टू मिट्टू, ये देखें देखें ना, ये हमने ला के छोड़ दिया। हमने वो वाइट सिल्की सिल्वर ले लिया है, ठीक है। और ये भी इंशाल्लाह ताला लेके जाएंगे हम। अच्छा तो गाइस अभी ऊपर आया हूँ, ठीक है, अंडे बॉयल करके, ठीक है। ये देखें आज ना अंडे 3 कर दिए हैं क्योंकि यार वो आपस में लड़ना शुरू हो गए थे, इसलिए अब ना उनकी खुराक थोड़ी सी कम की है, ठीक है। ये देखें जी केज खाली हो गया, राह चले गए हैं, ठीक है। और पॉलिश सिल्की पॉलिश ना वो हमारे पास आ गई हैं, जो भाई अभी आपको मैं दिखाता हूँ, ठीक है, बैठी हुई हैं। और ये बड़ा डरता है, इसका पता नहीं क्या सिलसिला है, मुझे समझ नहीं आती। ये बहुत ही डरता है, बहुत डरता है ये ब्लैक तितर। हालांकि इसको मेरे पास 2-2.5 साल हो गए हैं, ये पता नहीं क्यों डरता है, अभी तक इसका डर ही नहीं उतरा, ठीक है। तो चलो गाइस करते हैं अपने अंडे वगैरह छीलते हैं, छील के इसको बना के खुराक उनको खिलाते हैं। आज थोड़ा सा टाइम ज़्यादा हो गया है, ठीक है, ये इफ्तारी का टाइम था, तो अभी इनको छीलूंगे के फिर उनको डालते हैं, ठीक है। और इसको हम नीचे ले जाते हैं, ठीक है। अच्छा गाइस ये ना बराए फ़रोख्त है, अगर किसी को चाहिए, ठीक है, कमेंट में मैं नंबर लिख दूँगा, ठीक है, नीचे लिंक में, तो आप रब्ता कर लेना, ठीक है, जिसको भी चाहिए। ये है रिंग वाला काठा जिसको बोलते हैं, हल्की सी टॉकिंग करता है। कोई अगर बंदा इसके पास ना हो तो ये बिल्ली की आवाज़ निकालता है और मियाँ मिठू बोलता रहता है, ऐसे आपस में काफ़ी बातें करता रहता है ये, जब इसके पास कोई ना हो, ठीक है। अगर इसके साथ कोई थोड़ी सी मेहनत की जाए तो ये बातें भी करना शुरू हो जाएगा। गाइस ये देखें मैंने इनको डाल दिया, ये माशाल्लाह खा रहे हैं। और ये जो है बदमाश, इसको लहदा बंद किया हुआ है, ये तो लड़ता है भाई यार के साथ का, इसलिए मैं इसको अपनी हैंड पे ही खिला रहा हूँ। ये देखें ये खा रहे हैं। और इनको क्या चीज़, सरप्राइज, कैसा सरप्राइज, वो कौन सा? हाँ वो तो मैंने दिखाया है, वो पॉलिश लेके आए हैं आज, सिल्की पॉलिश। तो ये देखें माशाल्लाह माशाल्लाह यार, इनको खाना दे दिया है, खाना शाना खा रहे हैं। अभी पानी भी रख दिया मैंने, ठीक है। अभी इनको खाना शाना खिला के इनको बंद कर देते हैं और इसको मैं अपनी हैंड पे ही खिला रहा हूँ, ठीक है। इसको थोड़ा सा और पकड़ते हैं। ये देखें ये पता नहीं यार इनको क्या मसले, लड़ाई शुरू कर देते हैं यार, क्या बात है। माशाल्लाह बोलिएगा यार लाजमी। और यार प्लीज़ यार मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें यार, और बेल आइकन के बटन को लाजम प्रेस करना ना भूलिएगा,
ठीक है, ताकि मेरा आने वाला हर व्लॉग का नोटिफिकेशन आपको आसानी मिल सके। तो प्यारे भाइयों यार प्लीज़ सब्सक्राइब कर दो प्लीज़, आप लोगों की सपोर्ट और प्यार की ज़रूरत है यार, प्लीज़ प्लीज़। जैसे आप लोगों ने दूसरे यूट्यूबरों को सपोर्ट की है, मेरी भी कर दो यार प्लीज़, रिक्वेस्ट है यार, मैं भी रिक्वेस्ट है यार भाई प्लीज़, ठीक है, ये भाई की रिक्वेस्ट है, तो यार इस पर अमल करना लाजमी, आपकी मेहरबानी होगी, ठीक है। ये देखें आरिस पंगे लेता हुआ, ठीक है, लड़ाइयाँ झगड़े करता हुआ। सुबह इंशाल्लाह ताला ऑफिस से आके ये सारी छत सफाई करेंगे छत की, ठीक है। और इनके लिए कल लेके आनी है लैदा जो वो फ़र्क भाई के पास पड़ी हुई थी ना, वो जिसके वो पॉलिश पड़ा हुआ था, उसके अंदर उसको लैदा, ताकि हम ना इनको लैदा ऐसा जैसा ये बना हुआ ना, इसी इसके जैसे छोटे बने हुए लैदा सबको रखेंगे, ठीक है ना। तो यार गाइस अगेन फिर वही बात कि आप लोगों के प्यार और सपोर्ट की ज़रूरत है, ठीक है। आप लोगों ने भरपूर सपोर्ट करनी है मुझे, ठीक है, दबा के सपोर्ट करनी है, ठीक है। तो माशाल्लाह इन्होंने खाना शाना खा लिया, काफ़ी हद तक थोड़ा सा रह गया, उसको थोड़ा सा खिलाने हैं, ठीक है। उसको खिला के इनको बंद कर देंगे और बंद कर देंगे नीचे, ये तरपाल में नीचे कर दूंगा, ठीक है। ये देखें माशाल्लाह पॉलिश, ये भी एक आधे दिन तक अपना घर बना लेंगी, एग शक देने शुरू कर देंगे। इनका जो एक अंडा है नीचे, वो मैं आज इंक्यूबेटर में लाजमी रखूँगा, ठीक है। उसको निशान लगा के नीचे पड़ा हुआ है, इसका मैं एक एग लेके आया हूँ, वो नीचे पड़ा हुआ, उसको हाथ नहीं लगाना आपने यार, मैं बताता हूँ कहाँ पड़ा हुआ है। लोमन ब्राउन भी मुर्गियों की बात चल रही है, इंशाल्लाह ताला ये चले जाएंगे, ठीक है। हाँ फ्रिज के अंदर, तो ये इसको भी इसका अंडा जो है ना इंक्यूबेटर में लाजमी रखेंगे इंशाल्लाह ताला, ठीक है। ऐसा है कि यान को भी भूख लगी हुई है, तो यान को भी कुछ खिलाते हैं, ठीक है। अच्छा गाइस यहाँ पे मैं कर रहा हूँ व्लॉग को एंड। आई होप कि मेरा आज का व्लॉग आपको अच्छा लगा तो कर दो लाइक सब्सक्राइब और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर देंगे, और कमेंट्स में प्लीज़ लाजमी तालिया करें यार। और यार अगेन आप लोगों के प्यार और सपोर्ट की यार ज़रूरत है, ठीक है। यहाँ मैं करता हूँ व्लॉग को एंड, मिलते हैं कल नेक्स्ट व्लॉग में, तब तक इजाज़त, अल्लाह हाफिज़।